क्या आपने कभी ऐसा तोता देखा है जो उड़ नहीं सकता? मिलिए काकापो से, दुनिया का सबसे भारी और उड़ानहीन तोता। न्यूजीलैंड का यह अनोखा पक्षी रात में निकलता है, इसलिए इसे नाइट पैरट भी कहा जाता है। लेकिन इसकी एक अजीब बात है, इसकी खुशबू इतनी तेज होती है कि शिकारी जानवर इसे आसानी से ढूंढ लेते हैं। इसी वजह से काकापो लगभग गायब हो चुका है। आज पूरी दुनिया में बस कुछ 100 ही बचे हैं। ये तोता भले ही मजेदार दिखे, पर असल में ये प्रकृति की सबसे कीमती धरोहरों में से एक है। सोचिए, अगर ये भी गायब हो गया तो धरती थोड़ी और खामोश हो जाएगी।